एक नौजवान लड़का हजूर्ग की बर्गा में हाजिर होता है अर्ज़ करता है रसूल अल्लाह खजूरों का मेरा एक बाग है और मैं चाहता हूँ कि वहाँ उस बाग के इर्द गिर्द एक दीवार बनाऊँ लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा एक पड़ोसी है हमसा है उसका दरत दरमियान में आ गया है अगर मैं वो दीवार बनाता हूँ तो उसका दरख्त दीवार के अंदर आता है और दीवार टेढ़ी हो जाएगी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने उससे कहा है ये दरख्त मुझे बेच दो वो बेचता भी नहीं मैंने पहले कहा मुझे दे दो उसने कहा नहीं दूंगा मैंने कहा बेच दो वो बेचने के लिए भी तैयार नहीं है यार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी मदद फरमाइए अब वो यतीम था हुजूर बारगाह में हाजिर हुआ नबी करीम सलम ने फरमाया उस पड़ोसी को बुलाओ की बारगाह में हाजिर हुआ। ने ये दे दो इसको। उसने कहा गुस्से में था बहुत नाराज था कि इस बच्चे की बारगाह में शिकायत ने इसकी रकम ले लो पैसे ले लो ये बेचता भी नहीं वैसे भी लेता अच्छा ऐसा करो की

मैं किसी तरीके से जन्नत दे दे। तो ये, ये भी वो में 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 जाएगा अगर ये दर उसके पड़ोसी से मैं खरीद कर इस यतीन को दे दूं मैं कहता हूं यती आका सल्हल है मेरे आका सल्लाज करता है कि अगर यह किसी तरीके से खरीद लू खरीद कर मैं उस यती दू तो क्या ये ऑप्शन मेरे लिए भी ओपन है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हाँ तेरे लिए भी है हजरत अबू दहदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फौरन उस शख्स के पास जाते हैं आप फरमाते हैं तू मुझे जानता है जानता हूं। तो है ना जिसके बाग में खाने के इंतजार में रहते हैं और उस बाग के अंदर फिर इतना बड़ा तामीर किया हुआ है मीठे पानी का हुआ है तू तो इतना मशहूर बंदा है तेरे बाग के चर्चे तो पूरे मदीने में है पूरे शहर में हर बंदा तुझे यह जानते हैं उसने कहा कि देखो कि अगर तेरे उस एक छो खजूर के, के दर दे तो हैरान है। है हो गया है। दरख्त और उधर इतना बड़ा बाग अब क्या बात कर रहे हो क्या वाकई ये सौदा करना चाहते हो अबूदा रती फरमाया बिल्कुल वो मेरा पूरा बाग तेरा छह सौ खजूर के दरख्त थे उसमें एक बड़ा ही खूबसूरत महल है और उसके गिर एक बड़ी नुमाया दीवार है जो आती है कहा वो भी तुझे दे दूंगा वो महल भी तेरा वो सारी खजूर के भी तेरे। वो सारा बाग भी तेरा किसके एक है। और की गवाही में ये सौदा होता है अब अब दहदारा हूँ फौरन वहां से जाते है अब उनकी जो सोजा है वो उस बाग के अंदर है अपनी सोजा को जरा बाहर रहो बाहर रहो मैंने इस बाग को तो बेच दिया है अब उम्मे दहदा जानती है ये बहुत बड़ा ताजिर है बहुत बड़ा बिजनेसमैन है खसारे का सौदा नहीं करता कभी खसारे का सौदा नहीं करता उमे दहदा ने कहा है वो दहदा कैसे सौदा किया है कहा जन्नत के एक दरख्त के बेचा है अब देखो मेरे दोस्तों, अब देखो दहदा, वो ने बख्त खातून, खातून उसकी अजमतून को सलाम आज आप सोचे कि अगर आप की अगर आपकी बीवी होती और आप अपने घर जाते और अपनी बीवी से कहते अरे सुनती हो बाहर आ जाओ बाहर आ जाओ घर से बाहर निकलो ये घर अल्लाह की में दे दिया है। वो कहती अरे अभी तो ये नया टीवी रखा है अभी कुछ जेवरात रखे जेवरात तो निकालने दो अरे नादान इंसान तू क्या किया घर ही अल्लाह के राम में दे दिया अबारा ने बाहर से आवाज़ दी कहा एक जन्नत के दरख्त के ने ये बात सुनी कहा तूने बड़े मुनाफे का सौदा किया है बहुत मुनाफे का सौदा किया है, है, है। खजूरें भी हैं है, अब ये खजूरें हमारी नहीं है मैं नहीं चाहती कि एक खजूर अल्लाह के राह में दिए गए माल से मैं अपने जेब में रख लूं तू ले कहीं इसकी वजह से जन्नत के दरख्त में हमें खसाया ना हो कहीं जन्नत के दरख्त से ना हो जाए सारी खजूरें लेकर बात के अंदर आ जाती है कहा कि उसका एक नन्ना बेटा था उसके मुंह में एक खजूर थी मुँह से खजूर निकालकर कर फौरन बाग में रख दी कहा अब इस पर हमारा कोई हक नहीं है ये अल्लाह का माल है अब हमने अल्लाह की राह में ले दिया है अब इस उलमा के दो कौल है एक मारूफ कौल की रोशनी अर्ज करता हूँ कि अबू तहदार्ला तो के इस बात के अलावा उनके पास और कोई बार भी नहीं था उनके पास और कोई दौलत भी नहीं थी उनके पास और कोई मान भी नहीं था लेकिन अब्दार की बारगाह में फिर हाजिर होते है याका यह सोता फक्का है ना आका यह सोता फक्का नबी करीम सल्ला खुश हो जाते हैं और हुजूर खुश होकर फरमाते है पढ़ लें मुसल पढ़ ले मुसल ये जुमले कह रहे है कितने तरक्त के कितनी टहनियों पे कितनी खजूर है माना माल है तू बार बार हजूर इशाद फरमा रहे बार बार यही जुमले और दो रिवायात इसमें दो वसल्लम ने एक दूसरी रिवायत में फरमाया एक दरख्त के एक दरख्त का सौदा किया था अब तो तूने छह सौ दरख्त दे दिए तो जन्नत में छह सौ दर का तो कम अज कम तुझे मिलेंगे ना मैं मोहम्मद अरबी वसल्लम जन्नत में देख रहा हूँ जूरों के कितने दराज अल्लाह कितना ने तुझे दे दिए हैं मेरे दोस्तों इतनी कुर्बानी दी एक यतीम की खातिर दी लेकिन उन लोगों की कुर्बानी का अंदाज भी देखे उनकी कुर्बानी का अंदाज भी निराला है आज कोई कुर्बानी दे ना उसे जन्नत की जमानत मिल जाए या कोई कहे कोई शेख ही कह दे कोई स्कॉलर ही कह दे कोई ऑर्गेनाइजेशन का मेम्बर ही कह दे कोई तहरीक वाला ही कह दे इतना काम करे ना तो फिर तेरा काम कबूल हो जाएगा वो कहता है मैंने तहरीक के लिए मैंने दीन के लिए मैंने इस मस्जिद की तामीर के लिए मैंने कमजोर हुदा के लिए मैंने दीनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अपनी तहरीक के लिए इतना बड़ा काम किया अब ये काम काफी है लेकिन राम का ये नहीं था अब के लिए मेरे आका देख रहा हूँ और निशान मुस्तफा से मिल जाए आका की जुबान से मिल जाए उसकी किस्मत किस अरूज पर होगी लेकिन फिर ये नहीं है उसके बाद भी मेहनत करते रहे में जब दुश्मनों ने हजूर पर हमला किया अब अपने सीने पर उन तीरों को बर्दाश्त कर रहे हैं और मेरे आका के कदमों में शहीद हो जाते हैं और गजबाए अहद के बाद मेरे आका ने तलाश किया कहा मेरा अबू भुद मुझे दिखाओ अरे वो खजूर वाला मेरे आका अबू तहदा को देखते हैं और देखते मुस्कुराते हैं और मुस्कुराते फिर फरमाते हैं कम मिन इसके लगा ही मेरे हम नशी पास यू लोग आए मेरे हम अमनशी का और हो जाए हसी वो उधर अपनी जुल्फे

उनके तो जनुफों को हसीर होते हैं वो न अपना नाम मांगते हैं न वो तस्वीरें न वो ऐलाना के शो करते हैं